न्यूट्रिशन इन एनिमल्स। इन फर्स्ट चैप्टर में हमने पढ़ा न्यूट्रिशन इन प्लांट्स, क्योंकि जो प्लांट्स भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, हम भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है। सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म को अपने लिए जीवित रहने के लिए, अपनी लाइफ प्रोसेस को चलाने के लिए न्यूट्रिशन की जरूरत होती है। और मनुष्य किसी न किसी रूप में प्लांट्स पर, जो और भी लिविंग बीइंग है, ह्यूमन है, एनिमल्स है, सभी किसी न किसी रूप में डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अपने न्यूट्रिशन के लिए, अपने भोजन के लिए पेड़ पौधों पर निर्भर करते हैं। ऑल एनिमल इंक्लूडिंग ह्यूमन बीइंग मस्ट collect appropriate variety of food and nutrients. All chemical substance present in the food are called nutrients. सभी एनिमल इंक्लूडिंग ह्यूमन कलेक्ट करते हैं अप्रोप्रिएट वैरायटी ऑफ फूड और न्यूट्रिएंट्स। जो केमिकल सब्सटेंस है जो फूड में प्रेजेंट है वो न्यूट्रिएंट्स कहलाता है। द वेरियस यूज ऑफ न्यूट्रिएंट्स बाय माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रोटोजोआस प्लांट एंड एनिमल फॉर हैविंग एनर्जी, building body substance for growth development and providing protection from disease is called nutrition. वेरियस जो सब्सटेंस है ऑर्गेनिज्म में, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, प्रोटोजोआ, प्लांट, एनिमल, इन सब में क्या करते हैं? हार्वेस्ट, एनर्जी को हार्वेस्ट करने के लिए, बॉडी बिल्डिंग के लिए, ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए, प्रोवाइडिंग प्रोटेक्शन के लिए, डिजीज से, बीमारी से बचाने के लिए, जो भी केमिकल सब्सटेंस हैं वो सब न्यूट्रिएंट्स कहलाते हैं। लिविंग ऑर्गेनिज्म ऑब्टेन न्यूट्रिशन टू वे। लिविंग ऑर्गेनिज्म दो तरह से न्यूट्रिएंट्स को अडॉप्ट लेते हैं, एक तो ऑटोट्रॉफिक और हेटरोट्रॉफिक। मोस्ट प्लांट एंड यूनिसेलर एल्गी मेक देयर ओन फूड थ्रू फोटोसिंथेसिस, दिस इज कॉल्ड ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। ज्यादातर पौधे और यूनिसेलर एल्गी ये अपना खाना खुद बनाते हैं, तो इसलिए ये ऑटोट्रॉफिक कहलाते हैं। ऑटो का मतलब स्वयं, सेल्फ। और जो एनिमल अपना भोजन नहीं बनाते, जो दूसरे एनिमल और प्लांट पर डिपेंड करते हैं, वो हेटरोट्रॉफिक कहलाते हैं। और इस तरह का जो न्यूट्रिशन होता है वो हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कहलाता है। जो स्वयं इनसे मिलता है, जो खुद बनाते हैं, वो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिएंट्स कहलाते हैं। मोस्ट एनिमल ईट प्लांट और एनिमल एज फूड। कुछ एनिमल्स प्लांट को और एनिमल को फूड की तरह खाते हैं। स्नेक, a snake for example eat frogs, rodent, eggs of birds. Some animal have specific feeding habit, कुछ की और अलग हैबिट होती है। जैसे giant panda for example feed only on bamboo shoots, वो bamboo shoots को ही खाता है। While a koala bear eats the leaves of eucalyptus tree. और तो सबकी अलग अलग फूड हैबिट हो गई। Make a list of 10 animal which you see in your neighborhood. Now observe how these procure food by hand, tongue, webs. मतलब अपने चारों ओर जो भी आप, जैसे स्कूल जा रहे हैं, घर आ रहे हैं, तो रास्ते में आपको जो भी एनिमल्स दिखाई दे रहे हैं ना, उनको एक उस पर नोट करते रहिए। और फिर देखिए कि वो अपना फूड को कैसे प्रोक्योर कर रहे हैं, मतलब कैसे ले रहे हैं। फिर क्योंकि आप देखेंगे सब में अलग अलग फूड प्रोक्योरिंग के अलग अलग तरीके हैं। जैसे अमीबा यूजेस इट्स फैक्ट कॉल्ड पीसेडिया टू engulf the food particles. तो आप ये नोट करेंगे कि किस तरह से वो अपने फूड को ऑकर कर रहे हैं, किस तरह से अपने फूड को पकड़ रहे हैं, ले रहे हैं, प्राप्त कर रहे हैं। इसमें कुछ डिफरेंट ऑर्गेनिज्म के दिए हुए हैं, जैसे अमीबिया यूज करता है सीडोपोडिया टू एंगल्फ द फूड पार्टिकल। सीडोपोडिया एक तरह से आपको इसमें चित्र देखते हैं, कोई बना हुआ है क्या? जैसे ये एक अमीबा होता है, तो इनसे पकड़ता है ये अपना, ये इसका हैंड का काम करते हैं एक तरह से। जैसे हम कोई चीज हाथ से पकड़ते हैं, तो ये इनसे पकड़ते हैं, ये सीडोपोडिया कहलाते हैं। और सभी के अलग अलग कुछ है, जैसे पैरामीशियम हैज हेयर प्रोजेक्शन ऑन इट्स बॉडी कॉल्ड सीलिया। पैरामीशियम के कुछ हेयर्स होते हैं जिनको सीलिया कहते हैं। इट स्वीप्स द फूड इनटू इट्स माउथ, उसके द्वारा अपने मुंह में भोजन पहुंचाता है। बीज, हमिंग बर्ड्स, बर्ड फ्लाई यूज फीडिंग ट्यूब्स। बीज वगैरह में आगे वो जो निकले रहते हैं, उनसे वो फीडिंग ट्यूब्स होती हैं उनकी। हाइडा यूज टेंटिकल्स टू टेक फूड।
उनके टेंटिकल्स होते हैं, फ्रॉग की टांग होती है, जीभ से ऐसे निकालता है ना, जैसे आप छिपकली को देखना, छिपकली ऐसे जीभ बाहर निकालती है और मच्छर को पकड़ के अंदर ले जाती है। स्नेक और पाइथन पूरा निगल लेते हैं। कुछ एनिमल काउ हॉर्स पिक डायरेक्टली इनटू देयर माउथ। जैसे बंदर को आप कुछ देंगे, बंदर तो हाथ से ही पकड़ लेता है। जैसे गाय को देते हैं ना कुछ, वो पूरा मुंह से ही पकड़ते हैं डायरेक्ट, वो ऐसे कुछ यूज नहीं करते हैंड वगैरह, मुंह आगे ऐसे कर लेते हैं, उसमें ही पकड़ लेते हैं। कई बार ऐसे जीभ निकाल के भी खींच लेते हैं वो, पर बहुत ज्यादा दूर नहीं, बिल्कुल मुंह का यूज करते हैं। उसके अलावा ह्यूमन भी कहाँ से खाते हैं खाना, हाथ से खाते हैं ना। हाउ डज फूड प्रोवाइड न्यूट्रिशन, मतलब ऑकर करते हैं हाथ से, खाते तो मुंह से ही है, हाथ से पकड़ के मुंह तक पहुंचाते हैं। हाउ डज फूड प्रोवाइड न्यूट्रिशन, फूड न्यूट्रिशन कैसे प्रोवाइड करता है। न्यूट्रिशन एनिमल इंक्लूड न्यूट्रिएंट्स requirements, mode of intake of nutrition and make food usable for the body. Animal take food in the body through the mouth and some similar structure such as mode of nutrition is called hologenic nutrition. There are 5 steps in process of nutrition in animals. These are ingestion, digestion, absorption, assimilation, ejection. जो फूड कैसे न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, न्यूट्रिशन के लिए कई रिक्वायरमेंट, न्यूट्रिशन इन एनिमल इंक्लूड्स न्यूट्रिएंट्स रिक्वायरमेंट। एनिमल में जो न्यूट्रिएंट्स होता है वो डिपेंड करता है उनकी क्या रिक्वायरमेंट्स है, उनका क्या मोड है उन इनटेक का, फूड को प्रोसेसिंग का। तो इसके लिए 5 स्टेप्स हैं जो कि यूज होते हैं, मतलब इसमें इंक्लूड होते हैं न्यूट्रिएंट्स में। जैसे इंजेक्शन फूड का लेना, in order to provide the energy necessary for growth to carry on life activities we need to eat food, the process of taking food, ingestion कहलाता है फूड को टेकिंग लेना। digestion, the food of most animal consists of large insoluble molecules which cannot be absorbed by the animal's body in this form। जो फूड होता है वो कुछ इस तरह का होता है जो कि ऐसे मॉलिक्यूल्स का बना हुआ होता है कि किस एनिमल की बॉडी को एकदम ऐसे ही नहीं उसका कुछ यूज होगा। जैसे हमने रोटी मुंह में रखी, रोटी का टुकड़ा मुंह में रखा, तो ऐसे थोड़ी वो हमारे उसमें कुछ काम करेगा, पहले उसको तोड़ा जाएगा, वो सिंपलर उसमें फॉर्म में उसको ब्रेक डाउन किया जाएगा, फिर उसका ब्लड बनेगा, फिर वो प्रोसीजर चलता है। तो जो सारा प्रोसीजर होता है रोटी का, जो भी प्रोसीजर हुआ अंदर जाके वो कहलाता है हमारा डाइजेशन। क्या क्या होता है उसमें, बिफोर द फूड कैन बी यूज्ड बाय एनिमल फॉर वेरियस फंक्शन लाइक एनर्जी, एनर्जी के लिए, ग्रोथ के लिए क्या करते हैं उसका, ब्रोकन डाउन इनटू स्मॉल छोटे वाटर सोल्यूबल मॉलिक्यूल्स विच कैन बी एब्जॉर्ब्ड बाय द बॉडी, उसमें ब्रोक किया जाता है, वाटर सोल्यूबल मॉलिक्यूल्स उसमें मिलते हैं, फिर वो बॉडी की तरह एब्जॉर्ब किया जाता है। और वो जो प्रोसेस है जिसमें फूड containing large insoluble molecules is break down into small water soluble molecule which can be absorbed by the body is called digestion। यह उसका पाचन क्रिया कहलाता है। एब्जॉर्प्शन कहलाता है जिसमें डाइजेस्टिव फूड जो बन गया हमारा वो थ्रू द इंस्टेटाइनल वॉल्स, जो आंत की दीवार होती है उनसे ब्लड स्ट्रीम में जाता है, उसका ब्लड बन के वो ब्लड स्ट्रीम में जो हमारे शरीर में होती है, उन एनिमल्स में भी होती है, उसमें चला जाता है, वो कहलाता है एब्जॉर्प्शन। Process in which the absorbed food is taken in by body cells used for energy, उस जिस प्रोसीजर में ये बॉडी सेल्स के द्वारा ले लिया जाता है, एनर्जी के लिए यूज किया जाता है, ग्रोथ के लिए यूज किया जाता है, रिपेयर के लिए यूज किया जाता है, वो एसिमिलेशन कहलाता है। और एजिशन होता है जिस प्रोसीजर में अनडाइजेस्टिव फूड बाहर किया जाता है, जो हम जैसे पोटी वगैरह यूरिन ये सब होता है, वो जो अनडाइजेस्टिव फूड है जो नहीं पचा, जिसका कोई यूज नहीं है, जिसका हम यूज नहीं, जो एक्स्ट्रा था वो शरीर से बाहर निकाल दिया गया, तो ये हो गया हमारा रिमूवल एजेशन। प्रोसेस ऑफ न्यूट्रिशन इन एनीबा, एमीबा प्रोटियस लिव्स ऑन बॉटम ऑफ द शैलो लेक एंड पॉन्ड, ये गहरे लेक और पॉन्ड में रहते हैं। इट फीड्स ऑन माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म, माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म पर ही रहते हैं, जैसे स्मॉलर प्रोटोजोआ एल्गी। द इंजेक्शन ऑफ फूड, फूड का टेक लेना, प्लेस थ्रू द बॉडी सरफेस ऑफ द अमीबा, अमीबा की जो बॉडी होती है सरफेस पर उसके द्वारा लिया जाता है। प्रे इज एनक्लोज्ड, जो प्रे है जिसको उन्होंने लिया है, जो उनका भोजन है, उसको एनक्लोज्ड इन फूड, फूड में बंद होता है, विद ए लिटिल ऑफ वाटर, वाटर के साथ।
बाय द एक्शन ऑफ सेडपोडिया फ्लोइंग अराउंड द फूड आइटम, जो कि फूड आइटम उसने पकड़ लिया, उसके द्वारा उन्होंने ले लिया, और फूड आइटम के अराउंड होता है थोड़ा सोल्यूबल वाटर। एन एंजाइम, फिर एक एंजाइम उसमें मिक्स होता है, लाइजोम्स, विच कंटेन हाइड्रोलाइट एंजाइम, जिसमें हाइड्रोलिटिक एंजाइम भी होता है, इज सिक्रेटेड इन द फूड वोक्यूल, जो कि फूड के साथ मिक्स हो जाता है। इस प्रकार जो ये जो पचा हुआ डाइजेस्टिव पाचक एंजाइम होते हैं वो उस पर लग जाते हैं, उसमें मिक्स हो जाते हैं, और जो उनका शिकार है, जो प्रे है, वो पच जाता है। इनटू टू फेसेस, दो फेज में, फर्स्ट इन द एसिडिक रूप में, एंड गोज इनटू द एल्कलाइन फेज, और एल्कलाइन फेज में। द प्रोडक्ट्स ऑफ डाइजेशन, डाइजेशन का जो प्रोडक्ट है एब्जॉर्व कर लिया जाता है साइटोप्लाज्म के द्वारा, और अनडाइजेस्टिव जो बचा खाना, वो रिमेन जो बचा वो डिस्चार्ज कर दिया जाता है एट द सरफेस ऑफ एमीबिया, एमीबिया की सरफेस पर उसको बाहर डिस्चार्ज कर दिया जाता है। हाइड्रा, हाइड्रा एक सिंपल मल्टीकलर एनिमल है, सेल्यूलर मल्टी सेल्यूलर एनिमल है। इट हैज नंबर ऑफ टेंटिकल्स अराउंड इट्स माउथ, इसके मुंह के चारों ओर नंबर ऑफ टेंटिकल्स होते हैं। इसमें तो उसी का ही बनाया हुआ है, एमीबिया का, एमीबिया का ही। विच आर यूज्ड फॉर इंडाइजेशन ऑफ फूड, जो कि अराउंड इस मुंह के चारों ओर नंबर ऑफ टेंटिकल्स होते हैं, जो फूड के इंडाइजेशन के लिए यूज किए जाते हैं, इनटेक के लिए यूज किए जाते हैं। जो टेंटिकल्स हैं एंटेंगल हैं स्मॉल एक्वेटिक एनिमल्स एंड किल देम, वे छोटे एक्वेटिक एनिमल्स को मारते हैं और उनको मतलब पकड़ लेते हैं। देन दे पुश देम इन द माउथ, फिर उसको मुंह में पुश कर देते हैं। इनसाइड द बॉडी कैविटी, जो भी अंदर शरीर के अंदर, उसको पुश कर दिया। कैविटी जगह को कहते हैं। डाइजेस्टिव जूस, फिर डाइजेस्टिव जूस उसमें मिक्स हो जाते हैं। और सराउंडिंग सेल्स हेल्प टू डाइजेस्ट, फिर वो जो सराउंडिंग सेल्स हैं मुंह के अंदर, वो भोजन को पचाने में सहायता करते हैं। ये एब्जॉर्ब करते हैं कैविटी वॉल्स एंड एसिमिलेटेड इन द सेल, और सेल में मिक्स हो जाता है। माउथ और टीथ, जिनमें माउथ और टीथ प्रॉपर होते हैं, जैसे एनिमल में होते हैं, उसके अलावा और भी कई जानवर में होते हैं। अब उनके बारे में देखेंगे। अभी तक ये जो हाइड्रा और एमीबिया थे, इनमें इसमें ये यहाँ पर हमने पढ़ा था ना कि एमीबिया तो सीडोपोडिया से अपना वो करते हैं, जो कि इस तरह की शेप होती है। हाइड्रा टेंटिकल से यूज करते हैं, अपने भोजन को पकड़ते हैं। सबसे पहले इनटेक होगा, जब ये अंदर उसका पाचन वगैरह होगा, फिर एसिमिलेशन होगा। सबसे पहले इनटेक होगा, फिर उसको सिंपलर पीसीज में, सिंपलर सब्सटेंस में ब्रोक डाउन किया जाएगा, फिर उसके अंदर सैलिवा वगैरह मिक्स होगा, फिर उसका एसिमिलेशन होगा, ब्लड में मिलना, फिर उस जो एक्स्ट्रा होगा उसका बाहर निकालने का प्रोसीजर होगा। तो ये हाइड्रा का और उसका था एमीबिया का। लेकिन जो माउथ और टीथ होते हैं, वो होते हैं हमारे जैसे एनिमल में, और भी बहुत सारे एनिमल हैं जिसमें माउथ टीथ वगैरह प्रॉपर उनका सिस्टम होता है भोजन को पचाने का, वो पढ़ते हैं आप।